जानते हैं सर्दी, खांसी और जुकाम के असरदार उपाय के बारे में। सर्दी आई नहीं कि इम्यूनिटी कम होने लगती है। जैसे ही मौसम बदलता है, जुकाम, खांसी, गला खराब, छींके, यहाँ तक कि बुखार भी होने लगता है। सुनने में भले ही ये प्रॉब्लम्स छोटी लगें, लेकिन जब हो जाते हैं तो पूरे दिन काम करने का मन नहीं करता और अगर ध्यान ना दें तो ये वायरल फीवर का कारण भी बन सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में जानते हैं एक ऐसा इफेक्टिव 3 स्टेप आयुर्वेदिक रूटीन जिससे आपकी सर्दी जुकाम पहले से आधे वक्त में खत्म हो जाएगी बिना किसी दवाई या साइड इफेक्ट के। और इसका वर्णन हमारे आयुर्वेद के प्राचीन शास्त्रों में भी है। तो शुरू करते हैं। सुबह उठकर थोड़ा गर्म पानी पीकर जब आप फ्रेश हो जाएं तब आपको बनाना है एक आयुर्वेदिक काढ़ा। इसको बनाना जितना आसान है उतना ही ये इफेक्टिव भी है साइनस या कफ से संबंधित प्रॉब्लम से राहत पाने के लिए। तो इसके लिए गैस पर एक पैन चढ़ा दें, इसमें 1 गिलास पानी डालें। अब इसमें थोड़ा सा अदरक, 1/4 चम्मच हल्दी, 4 से 5 ताजी पिसी काली मिर्च, थोड़ा सा गिलोय जूस और 7 से 8 तुलसी के पत्ते मिक्स कर दें और ढक दें। इसे अच्छे से तब तक बॉईल करें जब तक कि पानी 1/4 न रह जाए। ढकने का कारण यह है कि बॉईल करने पर ये जो मेडिसिनल फ्यूम्स बनेंगी, जो भाप बनेगी, वो पैन के अंदर ही रहे, क्योंकि इसे धीमी आंच पर 15 से 20 मिनट लगेंगे और ये आपका पावरफुल काढ़ा रेडी हो जाएगा। अब गैस को बंद कर दें और इसे कांच के गिलास में छान लें। जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें 1 चम्मच शहद और आधा नींबू निचोड़ दें। अब ये जो काढ़ा बना है ये किसी भी दवाई से ज्यादा अच्छा है। एंटीवायरल और एंटी माइक्रोबियल हर्ब्स का प्योर एक्सट्रैक्ट ये बाहर के उन महंगे एंटीबायोटिक से कहीं बेहतर है जो प्रॉब्लम को जड़ से ठीक नहीं कर पाते। अब अगर आप चाहते हैं कि ये काढ़े का पूरा फायदा आपको मिले तो इसे तसल्ली से धीरे धीरे पिएं। गले में गर्मी पहुंचाती उन हर्ब्स को फील करें और इसे पीने के 45 मिनट तक कुछ ना खाएं। इसे आपकी बॉडी के अंदर काम करने दें। इतने में आप बढ़ सकते हैं अगले स्टेप की ओर, जिसमें आपको लेनी है स्टीम। स्टीम एक इंस्टेंट तरीका है बर्न नाक और खांसी जुकाम जैसी प्रॉब्लम से आराम पाने के लिए। एक स्टीमर ले लें, नहीं तो आप पैन में भी पानी उबाल सकते हैं। एक कंफर्टेबल सीट पर बैठ जाएं, मुंह को टॉवल से ढक लें ताकि स्टीम बाहर ना निकले। फिर लंबी गहरी सांस खींचें और छोड़ दें। गर्म सांस जब अंदर जाए तो फील करें कि अंदर जमा कफ पिघल रहा है। इस तरह से 2 से 3 मिनट तक स्टीम लें और फिर मुंह ढकते हुए 10 से 15 सेकंड के लिए रेस्ट करें, फिर स्टीम लें। इस तरह कम से कम 10 मिनट के लिए तो जरूर स्टीम लें। स्टीम लेने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, अंदर गर्मी आएगी, टॉक्सिन्स बाहर निकलेंगे, इंस्टेंटली आपको आराम महसूस होगा। स्टीम लेना बहुत आसान है, बस आपको कुछ सावधानियां बरतनी है। पहला तो यह है कि स्टीम लेते हुए अपनी आंखों को हाथों से ढक लें। गर्म स्टीम अगर खुली आंखों पर लगातार पड़े तो उन्हें डैमेज कर सकती है। दूसरा यह है कि कमरे का पंखा बंद हो और तीसरा यह है कि स्टीम लेने के तुरंत बाद टॉवल ना उतारें, इससे आपको ठंड लग सकती है। 2 मिनट वेट करें, फेस का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए तो फिर टॉवल उतार दें। इस स्टेप के बाद आप ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। ब्रेकफास्ट में भी आप बेसन का चीला खाएं, पुदीने की चटनी के साथ या फिर किसी सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। तो अब आपने सुबह सुबह बहुत कुछ कर लिया है जिससे आपको सर्दी में बहुत आराम मिलेगा। अब बस एक स्टेप बचा है जो हमें करना है रात को सोने से पहले। लेकिन सिर्फ रेमेडी पर ही फोकस ना रखें, बल्कि अपनी लाइफस्टाइल को भी इसके अनुकूल बना लें। इससे आपकी रिकवरी डबल हो जाएगी। कैसे? जब भी सोना हो अपनी बाईं करवट सोएं, इससे आपकी खांसी कंट्रोल में रहेगी। खांसी के दौरान गुनगुना पानी ही पिएं। खांसी के दौरान केले और ठंडे सलाद से दूर रहें और किसी भी तरह की ठंडी चीज ना खाएं। भुना चना खाएं और बेसन वाली चीजें ज्यादा खाएं। थोड़ी देर धूप जरूर सेकें। तले भुनी चीजों से दूर रहें। खांसी के दौरान कुछ दिन दूध और
के प्रोडक्ट से दूर रहें, ये कफ को बढ़ाते हैं। कपालभाति करें, यह कंजेशन को दूर करती है। रात को ठंड न लगे इसलिए पैरों में जुराब पहनकर सोएं। ठंडे फ्रूट जूस पीने से बचें। बहुत ज्यादा गर्म या बहुत ज्यादा ठंडे पानी से ना नहाएं, गुनगुने पानी से नहाएं। मुलेठी चूसते रहें, यह खांसी को एकदम ठीक करती है। रात को खाने में आप सिर्फ बेसन का शीरा पिएं। बेसन का शीरा हमारी दादी और नानी का सर्दी भगाने का सबसे टेस्टी नुस्खा है। बेसन गर्म होता है और काली मिर्च, बादाम वगैरह डालकर दूध में बनाने से ये जल्दी असर करता है। 1 गिलास पी लें तो गर्मी आ जाएगी। बाकी डिनर में नहीं तो आप इसे शाम को भी पी सकते हैं। सर्दी जुकाम एक अच्छा टाइम है इसे पीने का। अब रात को जब आप सोने की तैयारी कर रहे हो तो आपको करना है स्टेप नंबर 3, जिसमें लगानी है अमृत धारा। अमृत धारा ऑयल की तरह ही होती है, जिसमें पुदीना, कपूर, अजवाइन, लौंग का तेल, लौह भस्म और नीलगिरी के तेल का मिश्रण होता है। अमृत धारा एक पुराना फार्मूला है जो सर्दी जुकाम, गला खराब और चेस्ट कंजेशन के लिए बहुत अच्छा है। आपको बस 2 से 3 ड्रॉप लेनी है और नाक, गले और छाती के बाहर लगा लें। काफी स्ट्रॉन्ग होती है ये, तो इसलिए आंखों से बचा कर रखें। अमृत धारा 100% नेचुरल है। अमृत धारा लगाने के बाद एक बार फिर से थोड़ी देर के लिए स्टीम ले लें। इफेक्ट बढ़ाने के लिए आप पानी में अमृत धारा के 1 से 2 ड्रॉप्स भी डाल सकते हैं। तरीका वही है, इससे आपको नींद भी अच्छी आएगी। तो ये था 3 स्टेप आयुर्वेदिक रूटीन सर्दी जुकाम को नेचुरल तरीके से जड़ से ठीक करने के लिए। आई होप फ्रेंड्स इन आने वाली सर्दियों में ये तीनों स्टेप्स आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। थैंक यू।